Good afternoon, namaskar. I, Kriti Vajhera, would like to welcome all the teachers, learners, educators, students to CIT NCERT's live phone-in program. And you are watching us live on PME Vidya's channel number 9. This session is going to be mathematics session for standard 9 students. And the expert who has joined us for this particular session, I would like to introduce Ms. Savita Gragg. She's joining us from Geeta Niketan Avasiya Vidyalaya, Salarpur Road, Kurukshetra. We welcome you, Savita ji, to PME Vidya. And before we start with today's live interaction program, I would like to remind your viewers here that if you have any queries, any suggestions, then please do let us know. You can dial on our toll-free numbers. Numbers would be 8800 440 559. And to watch the live streaming of this program, kindly log into our official YouTube channel, NCERT Official, and there in the live chat box also you can send all your suggestions and questions. There is one more medium through which you can contact us. You can mail your suggestions and questions on dth.class9@ciet.nic.in. So let's begin with today's interaction on probability chapter. It's a follow-up session of this particular chapter. I welcome you again, Savita ji. And what are we going to discuss today in this follow-up session of probability? Namaskar to ji, Kriti ji, namaskar, and a very good afternoon to all of our dear viewers. And our topic is probability. We have started this topic some days before, and this is the part 2 for the same chapter. Probability, an interesting topic. For example, if we talk about the weather today, we can say that it seems that it will rain within next 1 hour or within next 2 hours at the place where I am sitting. Similarly, at various places, the weather may be of different types. तो अगर हम बात करते हैं कि कैसे किस चीज को हम प्रोबेबिलिटी बोलते हैं, तो प्रोबेबिलिटी इज नथिंग एल्स देन चांसेस, देन डाउट, देन अनसर्टेनिटी. मीन्स इफ यू आर नॉट सर्टेन अबाउट समथिंग, देन वी कैन से दैट वी हैव टू कैलकुलेट द प्रोबेबिलिटी ऑफ दैट इवेंट. फॉर एग्जाम्पल कृति, जैसा अभी कोई मैच स्टार्ट होने वाला है, क्रिकेट मैच, एंड जस्ट बिफोर स्टार्टिंग टॉस होता है जी. तो जब वो टॉस हो रहा है, तो टॉस क्यों होता है? व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दैट? टॉस करने का रीजन जी, ये देखा जाएगा उससे कि पहले बैटिंग पर कौन आएगा या फील्डिंग कौन करेगा, ये टॉस का रीजन रहता है. यस, यू आर 100% करेक्ट. हमें कई बार क्या होता है, कुछ पिचेस को देखकर लगता है कि इस पिच पर बैटिंग अच्छे से हो सकती है, कुछ पिच पहले बैटिंग के लिए ओके, बॉलिंग के लिए ओके नहीं रहती. तो टॉस जब होता है तो वो एक अनबायस्ड तरीका है कि हमारे पास कोई भी टीम को, व्हाटसोएवर गॉड वांट्स, वही टीम को ही पहले बैटिंग या पहले बॉलिंग चूज करने का राइट मिल जाता है. क्योंकि जब हमने कॉइन टॉस किया तो इट कैन बी अ हेड और अ टेल. तो प्रोबेबिलिटी में भी जो हम सबसे पहला एग्जाम्पल अपने बच्चों को देते हैं वो यही देते हैं मोस्टली कि अगर आप एक कॉइन को टॉस करते हो तो व्हाट आर द चांसेस ऑफ गेटिंग अ हेड, कैन यू गेस? इट विल बी 50-50. या राइट, इट विल बी 50-50 जी. दैट मींस 1/2 चांसेस दैट अ हेड विल अपीयर देयर एंड 1/2 दैट अ टेल विल अपीयर. Right. तो अभी हम जब बात करते हैं क्लास नाइन्थ की, तो पहले यहां पर कुछ एग्जांपल्स हम देख लेते हैं एक बार फिर से. इट विल प्रोबेबली रेन टुडे, तो देयर इज अ प्रोबेबिलिटी. इट कैन और इट कैन नॉट, इट मे और इट मे नॉट. सिमिलरली मोस्ट लाइकली ही विल रीच इन टाइम, सो वी आर नॉट श्योर दैट ही विल रीच इन टाइम और नॉट. वी आर जस्ट गेसिंग दैट मे बी ही विल बी इन टाइम. Similarly, there is a probability that it will be a hot day tomorrow. तो जब हम 100% नहीं जानते क्या होने वाला है, guess करते हैं, uncertainty हमारे mind में होती है, that is known as the probability. इसके बाद हमने कुछ एक important terms related to probability discuss की थी in our previous session. One of these is experiment, then trial, then event. अगर हम इन तीनों ही टर्म्स को एक बार फिर से एक्सप्लेन करना चाहें विद द हेल्प ऑफ एन एग्जांपल, तो वो एग्जांपल हमारे सामने यहां पर है. एंड बिफोर दिस एग्जांपल,
Let me tell that what is the formula to calculate the experimental probability. Experimental probability, it is equals to number of trials in which the event happened. Now what is this event? वो हम अभी example के रूप से देखेंगे. Divided by total number of trials. Now here is an example. A coin is tossed 500 times. तो अपने previous session में भी हमने discuss किया कि किसी भी कॉइन को हम जितने भी टाइम्स टॉस कर रहे हैं दैट इज नोन एज द नंबर ऑफ ट्रायल्स. अगर एक कॉइन को हम 500 टाइम्स टॉस कर रहे हैं तो 500 ट्रायल्स हुए एंड आउट ऑफ दीज 500 ट्रायल्स वी आर गेटिंग हेड 285 टाइम्स, टेल 215 टाइम्स. सो ही इज आस्किंग व्हेन अ कॉइन इज टॉस्ड एट रैंडम वंस अगेन, अगर हम 500 फर्स्ट टाइम आफ्टर 500 टाइम्स अगर हम एक बार और अपने कॉइन को टॉस करते हैं तो व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग अ हेड. तो जब भी हम प्रीवियस एक्सपीरियंसेस के बेस पर प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करने की बात करते हैं दैट इज नोन एज द एक्सपेरिमेंटल प्रोबेबिलिटी. एंड द फॉर्मूला टू कैलकुलेट एक्सपेरिमेंटल प्रोबेबिलिटी इज नंबर ऑफ ट्रायल्स इन विच द इवेंट हैपेंड. जैसा इस एग्जाम्पल में हम अभी बात कर रहे हैं कि हमें प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करनी है ऑफ गेटिंग अ हेड, तो हम चेक करेंगे कि अभी तक के प्रीवियस एक्सपीरियंसेस में हाउ मेनी हेड वी आर एबल टू गेट एंड दीज आर 285 हेड्स. सो आर प्रोबेबिलिटी टू कैलकुलेट अ हेड विल बी 285 डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ ट्रायल्स विच इज 500. The final answer for finding a head in 500 first throw of the coin, that is 0.57. Similarly, if we talk about the probability of getting a tail, it is 215 divided by 500, which is of course 0.43. तो यहाँ पे हम बात करेंगे कृति जी, जैसे अभी बिगनिंग में हमने जहां से शुरू किया आपने भी बताया कि हेड आने की जो प्रोबेबिलिटी है वन कॉइन टॉस करने पर वो रहेगी 1/2. जी सिमिलरली जी टेल आने की भी जो प्रोबेबिलिटी है वो है 1/2. तो दैट इज कंप्लीटली थियोरेटिकल प्रोबेबिलिटी. हमने जो एग्जांपल डिस्कस किया दैट इज द एग्जांपल ऑफ थियोरेटिकल प्रोबेबिलिटी. लेकिन अगर हमने एक कॉइन को 500 टाइम्स टॉस किया और उससे जो हमें रिजल्ट्स मिले उन रिजल्ट्स के बिहाफ पर जब हम बात करते हैं नेक्स्ट टाइम कॉइन को टॉस करने की तो एक्सपेरिमेंट के बेस पर जो हमारे पास प्रोबेबिलिटी बनती है दैट इज 0.57. यानी थ्योरेटिकल प्रोबेबिलिटी और एक्सपेरिमेंटल प्रोबेबिलिटी में आंसर्स कैन बी डिफरेंट. तो थ्योरेटिकल प्रोबेबिलिटी हमारे 9th क्लास के स्टूडेंट्स अपने 10th क्लास में बहुत अच्छे से डिस्कस करेंगे. अभी हम एक्सपेरिमेंटल प्रोबेबिलिटी के साथ ही आगे बढ़ते हैं. अच्छा कृति जी, यहाँ से एक एग्जांपल, हमने मूवी देखी थी शोले. आई होप हमारे बहुत से व्यूअर्स न्यू जेनरेशन के हैं, लेकिन शोले मूवी बहुत व्यूअर्स ने देखी होगी जी. अमिताभ बॉलीवुड में ऐसी लेजेंडरी मूवीज हैं जो पिछली बहुत सी जनरेशन और आगे आने वाली सभी जनरेशन को मालूम होंगी सविता जी. और उस मूवी में भी एक ऐसा कॉइन था जो दोनों ही जगह हेड्स दिखा रहा था, तो मुझे याद आ गया प्रोबेबिलिटी से वो कॉइन भी. जी जी बिल्कुल. अगर हम वो कॉइन लेकर और मैच में खड़े हो जाते हैं हमारे रेफरी, तो क्या होगा? क्या वो कॉइन वहां पर यूज करने देंगे? वो अनबाइस डिसीजन होगा, उसमें तो पार्शियलिटी हो जाएगी. तो नॉट पॉसिबल. तो मैं वही बता रही थी कि प्रोबेबिलिटी इस तरह के कॉइन पर हम अप्लाई नहीं कर सकते जहां पर टोटली हमारे लिए एक ऐसा इवेंट हो जिसको हम पहले से गेस नहीं कर सकते. वहां हर केस में अमिताभ को पता था कि हाँ जी 100% यही फेस आना है, हेड ही आना है, मैंने ही जीतना है. लेकिन यहां पर नथिंग इज 100%. प्रोबेबिलिटी कैन बी. अच्छा एक और चीज मैं आपको बताऊंगी, इट इज ऑल्सो नॉट वेरी ट्रू कि हर केस में प्रोबेबिलिटी 1/2 ही होगी. इट कैन बी 1/6, इट कैन बी 5/6, बट इट इज श्योर दैट द प्रोबेबिलिटी फॉर ईच एंड एवरी इवेंट विल बी बिटवीन 0 एंड 1,
इंक्लूडिंग 0 एंड 1, 0 से कम नहीं होती प्रोबेबिलिटी कभी भी, क्योंकि अगर मैं बात करती हूँ कि इट मे रेन टूडे, तो इधर इट मे इट विल रेन और इट विल नॉट, तो प्रोबेबिलिटी कैन बी 0, इट कैन बी 1, इट कैन बी बिटवीन 0 एंड 1. ऐसा ही एक एग्जाम्पल, अभी हम बात करते हैं एक डाई को लेकर. अगर हमने एक डाई टॉस की, 100 टाइम्स आई एम टॉसिंग दिस डाई. अब डाई को जब टॉस कर रहे हैं तो देयर आर 6 फेसेस इन अ सिंगल डाई, एंड ईच एंड एवरी फेस इज शोइंग अस द रिजल्ट्स एज 1, 2, 3, 4, 5 एंड 6. तो अगर हम एक डाई को 100 टाइम्स टॉस कर रहे हैं तो टोटल नंबर ऑफ ट्रायल्स हमारे पास कितने हुए, 100, एंड आउटकम्स 4, 1. यानी कि आउट ऑफ दिस 100 ट्रायल्स ऐसा कितनी बार हुआ कि हमारे पास एक 1 अपीयर हो रहा है ऑन द टॉप मोस्ट फेस ऑफ आर डाई, इट हैपन्स 24 टाइम्स. 2 अपीयर हो रहा है 19 टाइम्स. 3 अपीयर होने के चांसेस हैं 26. ऐसे ही 4, 5 और 6 के अपीयर होने के जितने चांसेस हैं वो हमें गिवन है. और हमें जो प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करनी है वो फॉर गेटिंग ऑल ऑफ दीज नंबर्स कैलकुलेट करनी है, 1, 2, 3, 4, 5 और 6. तो लेट अस सपोज दैट इवन इज द इवेंट ऑफ गेटिंग द आउटकम 1. तो व्हाट विल बी द प्रोबेबिलिटी फॉर द इवेंट E1? इट इज द फ्रीक्वेंसी ऑफ द आउटकम 1. And how many times outcome 1 is appearing? It is appearing 24 times. So, our probability will be 24 divided by 100. So, it is 0.24. So, in case of experimental probability, answer is 0.14. But in case of theoretical probability, अगर हम theoretically सोचते हैं कि 6 faces हैं, 6 face में से 1 face top पर आए, इस चीज की probability क्या होगी? It will be of course 1/6. So I hope के difference जो है वो experimental probability and theoretical probability के बीच का वो हमें अच्छे से clear हुआ होगा. अभी बात करेंगे कि अगर हमें probability calculate करनी है for the outcome 2, that will be 90 divided by 100. Similarly probability for obtaining 3 as an outcome, 26 divided by 100. And similarly, we can calculate probability for appearing 4 as well as 5 and 6. अभी next जो question है, हम discuss करेंगे जैसा weather forecast होता है. Every time it is not correct, but most of the time it is correct. तो weather forecasting जो है, वो किस behalf पर की जाती है? Past experiences के base पर. तो हमने जो अपना नेक्स्ट एग्जाम्पल लिया है दैट इज रिलेटेड टू द सेम. द रिकॉर्ड ऑफ अ वेदर स्टेशन शोज दैट आउट ऑफ 350 कंसेक्यूटिव डेज इट्स वेदर फोरकास्ट वर करेक्ट 275 टाइम्स. अगर हमने फोरकास्टिंग 350 डेज की रिकॉर्ड की और उसमें से 275 टाइम्स का फोरकास्ट इज करेक्ट, तो क्वेश्चन इज सेइंग व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी फॉर द फोरकास्ट वाज करेक्ट. तो इसकी प्रोबेबिलिटी हमारे पास क्या रहने वाली है, इट विल बी 275, यानी जितने दिनों के लिए वेदर फोरकास्ट हमारे पास बिल्कुल करेक्ट रहा, डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ डेज फॉर द फॉर विच वी हैव द रिकॉर्ड विद अस. And the final answer is of course 0.786. इसी तरह से हमें ये भी बोला गया था कि also find the probability when the weather forecast was not correct, and that is, अब हम calculate कर लेंगे कि अगर 275 days के लिए weather forecast correct है तो कितने दिनों के लिए it was not correct. That will be total number of days minus 275, and we are able to get 75 divided by 350. एक चीज और यहां पर हम बताना चाहेंगे that अगर हम सभी इवेंट्स की सभी पॉसिबल एंड नॉट इंटरलिंक्ड इवेंट्स की प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करते हैं और इन प्रोबेबिलिटीज को अगर हम प्लस करके देखें, दैट मीन्स 0.786
plus 0.214. The final answer will be 1. यानी सभी पॉसिबल नॉट इंटरलिंक्ड इवेंट्स की प्रोबेबिलिटीज का सम हमेशा 1 होता है. सो वन मोर एग्जाम्पल वी आर टेकिंग. हियर वी आर शोइंग द परसेंटेज ऑफ मार्क्स स्कोर्ड बाय अ स्टूडेंट इन मंथली यूनिट टेस्ट. उस स्टूडेंट के 5 यूनिट टेस्ट यहां पर हमने शो किए. फर्स्ट यूनिट टेस्ट में ही इज गेटिंग 69% मार्क्स. इन सेकेंड यूनिट टेस्ट 71%. इन थर्ड यूनिट टेस्ट 73%. इन फोर्थ यूनिट टेस्ट एंड फिफ्थ यूनिट टेस्ट द मार्क्स हैज बीन गिवन एज बिलो. सो आउट ऑफ दीज 5 अ यूनिट टेस्ट इज सेलेक्टेड एट रैंडम. एट रैंडम मीन्स वी डू नॉट नो दैट अबाउट विच यूनिट टेस्ट वी आर टॉकिंग अबाउट. मान लीजिए किसी बच्चे के पेरेंट्स स्कूल में प्रिंसिपल से मिलने पहुंचे. उन्होंने बोला कि हमारे पिछले बच्चे के जो मार्क्स हैं वो कैसा कर रहा है, उसकी हैंडराइटिंग कैसी है, हम वेरियस थिंग्स देखना चाहते हैं, या वो किस किस यूनिट टेस्ट में ज्यादा स्कोर कर रहा है, किस किस में कम स्कोर कर रहा है. तो द प्रिंसिपल इज सेइंग टू द पियन दैट गो एंड ब्रिंग द नोटबुक ऑफ एनी वन यूनिट टेस्ट ऑफ द चाइल्ड. अभी पहले से मेंशन नहीं है कि विच यूनिट टेस्ट, किसी भी वन यूनिट टेस्ट की नोटबुक हम मंगवा रहे हैं. देयर कैन बी फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ, मींस द यूनिट टेस्ट कैन बी सेलेक्टेड एट रेंडम. एंड ऑन दैट सेलेक्शन, ऑन द बेसिस ऑफ दैट रेंडम सेलेक्शन, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट द स्टूडेंट गेट्स मोर देन 70% मार्क्स. तो ऑन द बेसिस ऑफ दैट रेंडम सेलेक्शन वी हैव टू टॉक अबाउट कि बच्चे के मोर देन 70% मार्क्स आए हैं. तो वी कैन सी दैट वन यूनिट टेस्ट, सेकेंड एंड वन मोर, देयर आर टोटल 3 यूनिट टेस्ट जिन टेस्ट में बच्चे ने स्कोर किया है मोर देन 70, एंड 2 यूनिट टेस्ट जिनमें उसने गेट किया है, स्कोर किया है लेस देन 70%. सो द प्रोबेबिलिटी विल बी 3/5. मोर देन 70% के लिए 3 यूनिट टेस्ट डिवाइडेड बाय टोटल नंबर ऑफ ट्रायल्स, दैट मींस टोटल नंबर ऑफ टेस्ट विच आर 5. सो आवर फाइनल आंसर विल बी 3/5. यहां पर हम किसी भी तरह की मिस्टेक नहीं करेंगे. हमें मार्क्स को प्लस नहीं करना, हमें ट्रायल्स देखने हैं, और ट्रायल्स का काम यहां पर कर रहे हैं हमारे यूनिट टेस्ट. इसी तरह से कितने टेस्ट में बच्चे ने लेस देन 70% स्कोर किया, तो ऐसे 2 टेस्ट से जो प्रोबेबिलिटी फॉर दैट विल बी 2/5. नाउ वन मोर एग्जाम्पल वी हैव टेकन बेस्ड ऑन आवर रियल लाइफ. इट इज 11 बैग्स ऑफ व्हीट फ्लावर, ईच मार्क 10 kg. हर बैग पर मार्किंग है, स्टैम्प है कि इस बैग के अंदर 10 kg व्हीट है. एक्चुअली कंटेन द फॉलोइंग वेट. तो हमारे पास जो एक्चुअल वेट्स हैं बैग्स में, दैट इज नॉट एक्सेक्ट 10. कुछ बैग्स में 10 kg से थोड़ा बहुत ज्यादा वेट है, 50 ग्राम और 60 ग्राम, और कुछ बैग्स में थोड़ा बहुत कम वेट भी है. तो यहां पर 10.05, दिस इज द वेट, एक्चुअल वेट ऑफ द वेरी फर्स्ट बैग. 10.20, देन 10, देन 9.75, एंड दीज आर टोटल 11 बैग्स. वी हैव टू फाइंड द प्रोबेबिलिटी that any bag which is chosen at random that contains weight more than 10 kg. तो हमें पता होना चाहिए more than 10 kg जब बात हो रही है तो 10 kg को भी हम यहां पर include नहीं करेंगे. Dear students, अगर यहां पर mention होता at least 10 kg, in that case आप 10 kg weight वाले bag को count करते. लेकिन मोर देन 10 kg मीन्स ओनली मोर देन 10 kg. वी विल नॉट काउंट 10 हियर. सो आवर आंसर विल बी 1, 2, 3, 4, 5, और वो सभी केसेस जिनमें वेट 10 kg से ज्यादा है वो हम कैलकुलेट करेंगे. सो द आंसर इज 5/11. बट इफ इन द सेम क्वेश्चन आई माइट हैव आस्क्ड दैट द वेट इज एट लीस्ट 10 kg. एटलीस्ट 10 kg के केस में आप प्लस करते हैं उन बैग्स को भी जिनमें एग्जैक्टली 10 kg वेट है. दैट मीन्स 1, 2,
3 bags will also be added. So the final answer will be in that case 8 by 11. One more question was there, the second part. What is the probability for getting the weight 9.5 kg or less than 9.5 kg? I would like to remind you here that the program is time bounded and we have another 2 minutes for this program to be ended. With this question, I would like you to conclude the presentation. जी बिल्कुल, एंड 2 मिनट्स आर सफिशिएंट फॉर मी एज वेल एज फॉर आवर व्यूअर्स टू कंक्लूड दिस टॉपिक फॉर टुडे. थैंक यू. सो वन मोर क्वेश्चन इज हियर. मार्क्स ऑब्टेन्ड बाय 90 स्टूडेंट्स हैव बीन गिवन. 0 टू 20 मार्क्स लेने वाले 7 स्टूडेंट्स हैं, 20 टू 30, देन 30 टू 40, और कुछ ऐसा ही क्वेश्चन पूछा गया है कि मोर देन और इक्वल टू 60 मार्क्स लेने वाले बच्चों की प्रोबेबिलिटी क्या रहेगी. तो ऑफ कोर्स 60 टू 70 एंड 70 एंड अबव दोनों ग्रुप्स के मार्क्स को हम ऐड करेंगे एंड वी विल बी एबल टू गेट द प्रोबेबिलिटी. वी आर लिविंग दिस क्वेश्चन फॉर नाउ एंड वन क्वेश्चन आई वुड लाइक टू गिव टू माय व्यूअर्स. यस, हियर इज द क्वेश्चन. आई हैव गिवन फ्यू क्वेश्चंस टू माय व्यूअर्स. कृति जी, देयर आर 4 क्वेश्चंस. And I would like our viewers to note down these questions, or they can also take the screenshot. They can also review the video from the YouTube channel to view these 4 questions. And your answers are welcomed in the comment section. This is the first question and second question based on the same topic which has been discussed till, and third and fourth question. So that's all from my side, Kriti. Thank you. And I'm sure students must be attempting the questions you have given them, and they will be sharing us with the, all their responses, and we will be giving a feedback of the same. And we really thank you, Savita ji, for joining us today for this particular session. Ji, thank you, Kriti ji. And one request to my viewers, that try to solve all of the questions given to you. Go through all of the videos of the experts by all of for various subjects, and also keep on taking your problems from us. Thank you. Absolutely, viewers, you should attempt all the questions and assignments which are given to you, and you can share with us. And thanks for watching this program. And the next session, we will be taking up a social science topic for standard 9 students itself. Remain connected to PM eVidya. Thank you.